भय बढ़ाऊँच नुआ भारिएंट JN1 केरल में गोटे दिन में 300 आक्रांत चिन्हट। आसतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपर। पुणी भय बढ़ाइला कोरोना संक्रमण। गत 24 घंटा मध्य देश में चिन्हट हेले 358 कोरोना पॉजिटिव। सेमध्यु केरल केवल 300 आक्रांत रही और 3 जनकर मृत्यु भी होइछि। केरल में सर्वाधिक संक्रमण चिन्हट होता बेले वर्तमान राज्य में कोरोना एक्टिव संख्या 2341 रही। सेहीपरि 3 मृतकों मिसाई राज्य में मोट कोरोना जनित मृत्यु संख्या 72,075 पहुंची। एने केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय वेबसाइट रे तथ्य प्रकाश पाई। कोरोनार नुआ भारिएंट JN1 को नहीं समस्त मनरे भय। डिसेम्बर 8 तारिख में केरल में JN1 संक्रमित चिन्हट होता। आउ एबे राज्य में संक्रमण वृद्धि पाउथिबारु चिंता बढ़ी। चिन्हट समस्त संक्रमितों सैंपल जीनोम सिक्वेन्स पठाଯିव। पर संक्रमितों मध्यरु केही नुआ भारिएंट संक्रमित रही ना नहीं ता जଣାपड़िବ। मंगलवार दिन केरल स्वास्थ्य मंत्री वीणा जॉर्ज कहिथिले जे केरल में कोरोना मामला वृद्धि पाउथिबा बेले डाक्तरखाना संक्रमितों पर समस्त प्रकार व्यवस्था ग्रहण करा जायछि। कौनसी चिंता करिवार नहीं। परवर्ती खबर। सोशल मीडिया प्लाटफर्म X को नहीं पुणी आसी एक बड़ खबर। पुणी थरे X प्लाटफर्म रे समस्या देखा देछि। एही प्लाटफर्म रे सर्विस डाउन होइथिबा जଣା पड़िछि। ए नै विश्व स्तर रे यूजर्स बहु समस्यार सामना करिसंती। या परे अनेक यूजर्स आउटेज नहीं अभियोग करिथिबा जଣା पड़िछि। सोशल मीडिया प्लाटफर्म X रे सर्विस डाउन होगा फल विश्व स्तर रे अनेक यूजर्स विभिन्न समस्यार सामना करथिले। ए नै यूजर्स आउटेज नहीं अभियोग करथिले। आउटेज ट्रैकिंग वेबसाइट downtdetector.com पक्षरु ए बाबद सूचना दी जाइए। X पेज खोलिया पर यूजर्स को वेलकम टू X दृश्यमान होता। तेरे 47,000 रु अधिक अमेरिक यूजर्स क्षेत्र में आक्सेस करिवारे एभली समस्या देखा जाइथिबा डाउन डिटेक्टर डाटारू जଣାपड़ी। परवर्ती खबर। 4 वर्षरू कम वयस्क पिलांकु एणिकी कफ सिरप देवा मना। भारतर ड्रग रेगुलेटर 4 वर्षरू कम वयस्क पिलांकु कफ सिरप देवा उपरे ब्यान लगाइछंती। सारा विश्व में कफ सिरप जोगु 141 छोट पिला मृत्यु होगा पर भारत सरकार एभली पदक्षेप नहीं। 4 वर्षरू कम पिला थंडा को रोकियापाई दिजाइथिबा औषध मिश्रण व्यवहार उपर प्रतिबंधक लगाई देइछंती। जो मेडिसिन ब्यान होछि सेतिरे काश और थंडा मेडिसिन सामिल अछि। एतिसह औषध गुड़िक उपर सठिक भाव में लेबुल लगाइबापाई निर्देश दिया जाइछि। परवर्ती खबर। मरंतुक सड़क दुर्घटना जड़े मृत 4 गुरुतर। दशपल्ला थाना अंतर्गत टाकरा खरड़ापिटा घाटी निकट में दुर्घटना। ट्रलर पछकू धक्का देला यात्रीवाही ट्रावेलर। मृतक जनक हेले त्रिलोचन राउत। घटनास्थल में दशपल्ला अग्निशम बाहिनी पहुंची गुरुतर मानक उद्धार कर 108 आम्बुलांस जोगे दशपल्ला डाक्तरखाना भर्ती कर जनक अवस्था गुरुतर होगार नयागढ़ मुख्य चिकित्सालय को स्थानांतरित कर सूचना मिली। घटनास्थल में पुलिस पहुंची तदंत आरंभ कर। परवर्ती खबर। लांच नेउथिबा बेले धरा पड़े विद्युत विभागर कनिष्ठ जंत्री रंजन कुमार दास। से बड़गाँ इलेक्ट्रिकल सब डिविजन रे कार्यरत। जड़े ठिकार चाकरी करुथिबा कर्मचारी ठारू 30,000 टंका लांच मागिथिले। उक्त ठिका कर्मचारी नाँ प्रवीण कुलू बोली जଣାपड़ी। टंका नदेले प्रवीण को चाकरी बहिष्कार कराइदेवा नहीं धमक देइथिले रंजन। प्रवीण आज टंका देवा बेले सुंदरगढ़ विजिलेंस रंजन कुमार को माड़ी बसी। धरा पड़िया पर कार्यालय क्वार्टर और राउरकेला घरे विजिलेंस पक्षर चढ़ाऊ जारी रही। परवर्ती खबर। सारा राज्य में असह्य जाड़। शीतरे थरुची कंधमाल जिला। जी उदयगिरी चलित वर्ष सर्वनिम्न राति तापमात्रा रेकर्ड कर। जी उदयगिरी 4 डिग्री, फुलवाणी 6.5 डिग्री और दारिंगबाड़ी 8 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर। ट्विन सिटीर भी पारद खसबार लगी। कटक 12.3 डिग्री और भुवनेश्वर 13.8 डिग्री रही पारद। थंडारे फुलवाणी सहर अधिक प्रभावित होइछि। दारिंगबाड़ी ठारू जी उदयगिरी और फुलवाणी सहर में अधिक शीत अनुभूत होउछि। सकाळुआ थंडा एवं घन कुहुड़ी जोगु जनजीवन प्रभावित होउछि। सेहीभଳି मेघमुक्त रहिथिबारु शीतर प्रकोप पुणी बढ़ी जाइछि। सेहीपरि घन कुहुड़ी सकाळ प्राय 9टा पर्यंत लागि रहउछि। कुहुड़ी जोगु लोकों गाड़ी चलाचल में बहु असुविधार सम्मुखीन होगा पड़ुछि। तेबे जिले में थंडा एवं कुहुड़ी बढ़ी जाइथिबारु जनजीवन एक प्रकार अस्तव्यस्त हो पड़ी। सकाळु सकाळु वृक्षलता गुड़िकर कुहुड़ीर आस्तरण पड़ता देखा मिलूँ।
ଶୀତ ଏତେ ବଢ଼ିଯାଇଛି ଯେ ବିନା ଶୀତ ବସ୍ତ୍ର ନ ହେଲେ ଘରୁ ବାହାରିବା କଷ୍ଟ ହୋଇପଡ଼ୁଛି। ସବୁଠାରୁ ଶୀତ ଦିନରେ ଅଧିକ ପ୍ରଭାବିତ ହେଉଛନ୍ତି ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳ ଗରିବ ଓ ଖଟିଖିଆମାନେ।